हेलो फ्रेंड्स, अपने पास आई है टोयोटा फॉर्च्यूनर ओल्ड मॉडल। ठीक है फ्रेंड्स, तो और गाड़ी में क्या प्रॉब्लम आ रहा है देखिए। हम कार को कर रहे हैं इग्निशन बंद करके, कार को करते हैं स्टार्ट। कार स्टार्ट कर दिया फ्रेंड्स। ठीक है, ये मल फंक्शन नहीं जा रहा है और गाड़ी में ना वाइब्रेशन है, वो आपको बाहर लिखे भी दिखाते हैं। ठीक है, वो इंजन जैसे नॉकिंग करा ना वैसा है। और आपको फॉल्ट कोड भी बताते हैं फ्रेंड्स, इसमें क्या फॉल्ट कोड आ रहा है। देखिए हम स्कैनर हुकअप कर दिया। चलिए रेड फॉल्ट कोड में जाते हैं। देखिए इसमें इंजेक्टर सर्किट ओपन लास्ट में आया। ठीक है, बाकी तो मल मैनिफोल्ड सेंसर क्योंकि हमने वो खोल के रखा था। ठीक है, वो देखने के लिए चलिए आपको बताते हैं फॉल्ट क्या है। चलिए अब सामने लेके जाते हैं इंजन की तरफ। देखिए ऐसा डू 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 ऐसा हिल रहा है, पूरा इंजन हिल रहा है। ठीक है फ्रेंड, चलिए बंद करिए गाड़ी। देखते तो कार हमने बंद कर दिया। अब हम इसको खुलवाते हैं आपके सामने। खोलिए तो इसको। इसमें क्या हो रहा था फ्रेंड्स, नोकिंग का फॉल्ट आ रहा है अपने पास। देखिए है 1, ये 2, 3। ठीक है, ये 3। देखिए तीसरा नंबर जो इंजेक्टर है ना फ्रेंड्स, उसका वायर देखिए पूरा वायर ब्रेक हो गया। ये क्या हुआ, ये क्या इसके ऊपर इंटरकूलर लगा रहता है ना फ्रेंड्स, इसके वजह से क्या ये इसमें रगड़ खा के ये देखिए टूट गया है। चलिए हम ये वायरिंग को रिपेयर कर लेते हैं, फिर आपको बताएंगे स्टार्ट करके जिसमें नोकिंग का फॉल्ट है वो दूर हुआ कि नहीं। तब तक के लिए आप लोग वीडियो में बने रहिए। देख सकते हो फ्रेंड्स, ये है ना, ये ऐसे कट गया आपस में। देखिए ये टकरा टकरा के ना घिस घिस के ये वायर कट गया। देखिए देख सकते हो आप लोग। तो इसके लिए क्या गाड़ी नोकिंग कर रहा था। ठीक है फ्रेंड्स, हम इसको वायर को जोड़ लेते हैं। ठीक है, फिर आपको स्टार्ट करके बताएंगे जो अपना ये प्रॉब्लम था नोकिंग का दूर हुआ कि नहीं। देख सकते हो आप लोग, हमने ये इसका जो वायरिंग टूटा था ये हमने रिपेयर कर दिया। ठीक है, अच्छी तरह हमने इसको टैपिंग वेपिंग कर दिया। चलिए अभी कार को करते स्टार्ट। चलिए स्टार्ट करिए, करो स्टार्ट। देख सकते हो अपना मिसिंग का प्रॉब्लम चला गया। चलो इंटरकूलर भी लगा के आपको बताते हैं। देख सकते हो आप लोग हमने स्कैनर हुकअप कर लिया। ठीक है, और फिर से कार तो आपको स्टार्ट करके बताया। और हम रीड फोल्ड कोड में जाते हैं। जो अपना कोड आ रहा था दूर चला गया कि नहीं। देखिए ECM इंजन कंट्रोल मॉड्यूल नो ट्रबल कोड। ठीक है फ्रेंड्स, तो अपना जो कोड है वो निकल गया। और करते हैं कार को स्टार्ट। स्विच को एक बार बंद कर लेते हैं, फिर ऑन करके पार्किंग में है। ठीक है, पार्किंग में। चलिए स्टार्ट करते हैं कार को। देख सकते हो जो अपना मल फंक्शन का लाइट आ रहा था ना फ्रेंड्स, वो खुद ही चला गया। ओके, और बाल आपको दिखाते हैं जो अपना नोकिंग का फॉल्ट है वो दूर हो गया नहीं। पहले इंजन ऐसा वाइब्रेशन हो रहा था, ऐसा ऐसा कर रहा था। देख सकते हो एकदम साइलेंस है अपना इंजन। फ्रेंड्स आप देख ही सकते हो इस गाड़ी में नोकिंग का फॉल्ट था। ठीक है, तो हमने सबसे पहले तो क्या देखा, हमने डीजल देखा। इसमें एक डीजल के इधर अपनी इधर बारिश हुई थी ना, तो साइड डीजल में भी अपना ये पानी जा सकता है। तो फाइनली हमने तो डीजल चेक कर लिया और डीजल में पानी था नहीं। ठीक है, उसके बाद हमने इंटरकूलर खोला। इंटरकूलर खोल के देखा कि इसका इंजेक्टर का ये अपना वायर कटा हुआ था। और इसके ना तो हुकअप कर ही लिया था। कभी कभी ऐसा भी होता है कि कोई इंजेक्टर अपना डीजल चला जाता है ना पानी में, तो डायरेक्ट हो जाता है इंजेक्टर, शॉर्ट हो जाता है। उसके वजह से भी क्या वो बताता है फॉल्ट। स्कैनर जो अपना स्कैनर है इसमें फॉल्ट कोड आता है। ठीक है, तो गाड़ी तो अभी एकदम साइलेंट है। आपको ये वीडियो पसंद आई तो दोस्तों वीडियो को लाइक कमेंट शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करिए। ठीक है, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और न्यू टॉपिक में। ओके, और न्यू फोल्ड में। तब तक के लिए नमस्कार।